अगर गाड़ी का नॉक सेंसर खराब है तो किस तरह से पता चलेगा? नॉक सेंसर खराब होने की सूरत में गाड़ी की जो चेक लाइट है इंजन की वो आ जाएगी। स्कैनर लगाने के बाद आप इसको चेक करेंगे कोड किस जगह पे आ रहा है और किस चीज़ का आ रहा है। इसके अलावा जो गाड़ी की इंजन परफॉर्मेंस है ये कम हो जाएगी, यानी कि गाड़ी जो है वो मिसिंग भी शुरू कर सकती है। इसके अलावा गाड़ी के इंजन से आपको आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि अगर नॉक सेंसर खराब है तो ये बैलेंस नहीं करेगा। इसके अलावा जो सेंसर वोल्टेज होती है इसको चेक कर लें कि सेंसर की जो आउटपुट है ये ठीक आ रही है। गाड़ी अगर फ्यूल जो है उसकी ज़्यादा खाना शुरू कर दिया है, उसकी जो कंजप्शन है वो बढ़ गई है, तो ये भी एक मसला हो सकता है कि गाड़ी का जो नॉक सेंसर है वो ख़राब है। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।